वेल्व ओपन होगा। तो नेक्स्ट देखिए नंबर थर्ड पॉइंट, एओर्टिक एंड पल्मोनिक वेल्व्स विल ओपन अप। एओर्टिक एंड पल्मोनिक वेल्व्स विल ओपन अप, ठीक है। एओर्टिक और पल्मोनिक वेल्व ओपन हो जाएंगे। नंबर 4, देखिए जब एओर्टिक और पल्मोनिक वेल्व ओपन होगा तो बताएं जो वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर था, ब्लड वॉल्यूम था अंडर प्रेशर, वो क्या होगा, एकदम से इजेक्ट आउट होगा ना। तो लिखेंगे अब ये जो ब्लड, आप जानते हैं जो ब्लड पर कार्डिक साइकिल बाहर निकलता है उसको कहते हैं क्या, हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं ना। तो क्या स्ट्रोक वॉल्यूम का पूरा ब्लड इसी फेज में बाहर निकलेगा? नहीं, 70% लिखें। नेक्स्ट लिखेंगे 70% ऑफ स्ट्रोक वॉल्यूम विल बी ejected out but rapidly। अब चूंकि इसमें रैपिड इजेक्शन हो रही है इसलिए आपने क्या कहा, रैपिड इजेक्शन फेज, ठीक है। तो इसमें 70% ऑफ द स्ट्रोक वॉल्यूम विल बी इजेक्टेड आउट बट रैपिडली। और आप जानते हैं जब ये जैसे ही 70% स्ट्रोक वॉल्यूम में निकल के बाहर आएगा तो कहां पे जाएगा, एओर्टा में, फिर कहां जाएगा, आर्च ऑफ एओर्टा में, फिर उसकी ब्रांचेस में चला जाएगा। तो इनमें से ब्रांचेस कौन सी हैं, पहली ब्रांच जानती है कौन सी इसकी, आपकी ब्रेकियोस्फेरिक ट्रंक, उसी की एक ब्रांच कॉमन कैरोटिड आर्टरी है, फिर उस कॉमन कैरोटिड आर्टरी में जाएगा। जब यहाँ फिंगर रख के प्रेस करें तो आपको पल्स फील होगी। तो अगर आपसे कहा जाए कैरोटिड पल्स किस फेज में फील होगी, एग्जाम में क्वेश्चन है, आपने कार्डिक साइकिल की किस फेज में आप कैरोटिड पल्स को फील करेंगे, आप पल्पेट करेंगे, इस फेज में। तो लिखिए आप नंबर 5, नाउ कैरोटिड पल्स will be palpated। तो अगर आपसे कहा जाए कार्डिक साइकिल की किस फेज में आप कैरोटिड पल्स को पैल्पेट कर पाते हैं, तो बताएंगे सिस्टली में। और सिस्टली की किस फेज में, रैपिड इजेक्शन फेज में। क्या ये कैरोटिड इन जो इंपल्स आप पैल्पेट कर रहे हैं क्या ये अर्ली सिस्टली में होगा, आंसर इज नो। किस में होगा, मिड सिस्टली में होगा। और मिड सिस्टली का सेकंड नेम क्या, रैपिड इजेक्शन फेज का लिखा था आपने, इसको मिड सिस्टली भी कहते हैं। तो मुझे बताइए कैरोटिड पल्स से पहले आपने हार्ट S1 हार्ट साउंड ऑस्कल्टेट की या इसके बाद ऑस्कल्टेट करेंगे आप, इससे पहले की ना आपने। देखिए इससे पहले वाली फेज का नाम था आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज, वहीं पे आपने S1 हार्ट साउंड ऑस्कल्टेट की थी ना, और उसके बाद फिर पल्स फील हुई। देखिए आप अगर स्टेथोस्कोप यहाँ पे रख के आपने रखी हुई है और आवाज आ रही लुप डुप लुप डुप लुप डुप, लुप मीन S1 और डुप मीन S2। तो अगर आपने लुप और डुप को डिफरेंशिएट करना है, लुप कौन सी है, डुप कौन सी है, लुप इज S1 एंड डुप इज S2, और समटाइम ये डिफरेंशिएट करना मुश्किल हो जाता है कि लुप कौन सी है, डुप कौन सी है। दो साउंड सुनाई देते आपको, यहाँ पे जस्ट स्टेथोस्कोप रखते हैं तो आपको कानों में आवाज आती है लुप डुप लुप डुप लुप डुप। अब आपको ये समझ नहीं आती कि ये S1 है या S2। अब आपने इन दोनों को डिफरेंशिएट करना, क्या होता है कि जब भी आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करते हैं तो आपका थंब कहाँ होता है, कैरोटिड पल्स के ऊपर होता है। अगर आपने रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट किया विदाउट प्लेसिंग थंब एट कैरोटिड तो एग्जामिनर फेल कर देता है आपको। जब भी आपने रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करने, आपका थंब कहाँ होना चाहिए, राइट कैरोटिड पल्स पे होना चाहिए। तो ये थंब क्यों प्लेस करते हैं, वो इसलिए कि जो आपको साउंड इस पल्स से पहले फील होगी वो S1 होगी, जो इसके बाद जितनी भी आएंगी कोई S2 कहलाएगी, कोई S3, कोई S4 कहलाएगी। बात समझ आ गई आपको कि आपने रिकॉर्डिंग की ऑस्कल्टेशन के दौरान S1, S2, S3, S4 में अगर डिफरेंशिएट करना हो कि जो आपको आवाजें सुनाई दे रही है S1 है, S2, S3, S4, उसके लिए आपका थंब कहाँ होना चाहिए। जब भी रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करना है तो थंब कहाँ होना चाहिए। एग्जाम अगर आप दे रहे हो और अगर आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट कर रहे हो और आपने थंब यहाँ प्लेस नहीं तो एग्जामिनर फेल कर देते हैं वास्तव। इतने ज्यादा एग्जामिनर फ्रेंड हो जाते हैं कि भाई आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करें, आपको कैसे मालूम होगा कि ये S1 है, ये S2, ये कौन सी सिस्टोलिक मेंबर, ये डायस्टोलिक मेंबर है। तो कैसे मालूम होगा, जब आपका थंब यहाँ पे होगा। तो जो आपको मरमर इससे पहले फील हो रही होगी कैन बी सिस्टोलिक, जो आवाज नॉर्मल इससे पहले सुनाई दी उसको आप S1 कहेंगे। इसके बाद वाली इस पल्स को फील करने के बाद जितने भी नॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देंगी कैन बी S2, S3, S4। पॉइंट क्लियर हो गया आपको। तो ये आपने नो कैरोटिड पल्स विल बी पैल्पेटेड, ठीक है। तो ये थी आपकी रैपिड इजेक्शन फेज। अब नेक्स्ट इसके बाद को अब देखिए आपने 70% ब्लड इजेक्ट कर दिया ना आपने, अब 30% ब्लड बचा, अब उसको भी तो बाहर निकालना है आपने। अब बताएं उसको किस फेज में बाहर निकालेंगे आप, स्लो इजेक्शन फेज। अब हेडिंग दीजिए स्लो इजेक्शन फेज। नेक्स्ट इज स्लो इजेक्शन फेज।
देखिए अगर आपने जस्ट जो कार्डिक साइकिल को आपने मेमोराइज कर लिया ना, तो सारी ज़िंदगी आपके हार्ट साउंड मर्मर का मसला हल हो जाएगा। रट्टा बिल्कुल नहीं रहेगा, जस्ट कैलकुलेशन। कभी आप भूल भी रहे होंगे, जस्ट कार्डिक साइकिल रिकॉल कीजिए, इजीली आप कैलकुलेशन, आप इसको जब मेंटल प्रोसेसिंग करेंगे आप इस कार्डिक साइकिल के हिसाब से, तो इजीली आप हार्ट साउंड मर्मर को इजीली कैलकुलेट कर लेंगे आप, ठीक है। तो नेक्स्ट इज स्लो इजेक्शन फेस। स्लो इजेक्शन फेस, तो बताएं इसमें क्या लिखेंगे आप? इसको आप लिखना चाहते हैं कि contraction of ventricular myocardium will continue to ventricular myocardium will continue to contract, लिख लीजिए आप। ventricular myocardium will continue to contract। इसमें भी ventricular myocardium कॉन्ट्रैक्ट करती रहेगी, ठीक है। और उसका रिजल्ट क्या होगा? रिमेनिंग 30% ऑफ स्ट्रोक वॉल्यूम विल बी इजेक्टेड आउट बट स्लोली। वहां क्या लिखा था? बट रैपिडली लिखा था ना, तो लिखें बट स्लोली, इसलिए इसका नाम क्या हो? स्लो इजेक्शन फेज, ठीक है। तो इसमें कोई आपको और हार्ट साउंड सुनाई नहीं देगी। 3 फेजेस हैं सिस्टली की। सिस्टली की सिर्फ एक फेज ऐसी है जिसमें आपको S1 हार्ट साउंड सुनाई, वो भी अर्ली सिस्टली, आइसोवोल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज। बाकी 2 फेज में ब्लड को आपने इंजेक्ट करना है, 70% को इससे पहले वाली फेज में, 30% को इसमें आपने, तो ऑलमोस्ट 100% आपने स्ट्रोक वॉल्यूम आपने इंजेक्ट आउट कर दिया। अब यहीं पे कुछ पॉइंट अंडरस्टैंड कर लें। अब लिखें स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम, अच्छा आप जानते हैं नॉर्मली स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है? लिखें ब्लड कितना है इसके पास। तो आपका क्या ख्याल है कि जब ये वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम कॉन्ट्रैक्ट कर सारा ब्लड बाहर इजेक्ट कर देंगे आप? कुछ थोड़ा बहुत बचेगा? कितना निकालेंगे आप एक सिस्टली के दौरान? देखिए आप जानते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम से कहते हैं ब्लड वॉल्यूम इजेक्टेड आउट ड्यूरिंग सिस्टली, यानी कि ड्यूरिंग 1 कार्डिक साइकिल, एक कार्डिक साइकिल के दौरान जो ब्लड आप इजेक्ट आउट करते हैं उसको स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन भी लिख लीजिए आप। डेफिनेशन क्या होगी? वॉल्यूम ऑफ ब्लड ejected out per सिस्टली पर कार्डिक साइकिल। पर सिस्टली कह लें या पर कार्डिक साइकिल कह लें, ठीक है। तो एक कार्डिक साइकिल के दौरान जो आप हार्ट से ब्लड को आप इजेक्ट आउट करते हैं उसको आप स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। और आप जानते हैं इसकी वैल्यू क्या होगी? जी ऑलमोस्ट 80 ml। ब्लड कितना था इसके पास? 140। निकाला कितना आपने? 80 बचा क्या? 60 बचा ना। अब एक टर्म में इजेक्शन फ्रैक्शन लिखें। इजेक्शन फ्रैक्शन, इजेक्शन फ्रैक्शन नाम सुना है कभी आपने? ये कहाँ देखते हैं इजेक्शन फ्रैक्शन? कौन सा टेस्ट इसमें आपको इजेक्शन फ्रैक्शन मिलता है? एकोकार्डियोग्राफी। तो एकोकार्डियोग्राफी में आप सबने इजेक्शन फ्रैक्शन चेक करने के लिए करवाते हैं, ठीक है। और आप जानते हैं कि किसी की आपने इजेक्शन फ्रैक्शन देखनी तो कैसे देखते हैं? इसका फॉर्मूला क्या लिख लीजिए। एन डायस्टोलिक वॉल्यूम डिवाइड बाय स्ट्रोक वॉल्यूम। और ये एन डायस्टोलिक वॉल्यूम भी आपको एको से मालूम होगा और स्ट्रोक वॉल्यूम भी आपको एको से मालूम होगा। फिर मशीन के अंदर ये फार्मूला भी होता है, वो फार्मूला अप्लाई करके मशीन आपके सामने इजेक्शन फ्रैक्शन रख देती है। देखिए आपको खुद से अलग से नहीं करना होता ना। ये मशीन जो आपकी कार्डियोग्राफिक मशीन है वो एन डायस्टोलिक वॉल्यूम देखती है, फिर स्ट्रोक वॉल्यूम देखती है, फिर इस फॉर्मूले को अप्लाई करके आपके सामने जो वैल्यू रखती है उसको आप इजेक्शन फ्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। तो देखिए 140 डिवाइड बाई क्या हुआ? 80। 140 डिवाइड बाई 80। अब इसको आंसर लीजिए क्या बनेगा? ऑलमोस्ट 55% बनेगा ऑलमोस्ट। देखिए जरा 140 को आप 80 से डिवाइड करें तो आंसर ऑलमोस्ट क्या होगा? 55 पॉइंट, आंसर होगा 0.55। जी देखिए यही आंसर है। 150 डिवाइड बाई 80। जी आंसर क्या? ऑलमोस्ट 0.5 आंसर है जी। क्या किया आपने? 1 पॉइंट, सो इसको स्ट्रोक वॉल्यूम पर रखें। स्ट्रोक वॉल्यूम डिवाइड बाई एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तो अब कीजिए 80
डिवाइड बाय 140, जी आप कीजिए 0.557, तो ऑलमोस्ट 0.5 मैंने तरफ से आपको समझ रखे। ये रेशियो हमेशा पॉइंट्स में आती है ना, अगर इस रेशियो को परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो आप 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो अगर इसको आप 100 से मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या होगा 55%। तो नॉर्मल जो इजेक्शन फ्रैक्शन होती है 55% होती है। तो किसी की अगर आप इजेक्शन फ्रैक्शन देखें वो 55%, तो घबराना चाहिएगा कि भाई 45% कम हो गई है, नहीं, नॉर्मल होती ही इतनी आपकी इजेक्शन फ्रैक्शन, ठीक है। तो नॉर्मल इजेक्शन फ्रैक्शन इज ऑलमोस्ट 55%। कैलकुलेट करनी है तो क्या करेंगे, स्ट्रोक वॉल्यूम डिवाइड बाय एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तो अगर इसको आपने इजेक्शन फ्रैक्शन की डेफिनेशन आपने लिखनी है वर्ड्स के अंदर, तो क्या लिखेंगे आप, फ्रैक्शन। देखें इजेक्शन फ्रैक्शन है क्या चीज, इज अ फ्रैक्शन ऑफ एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम दैट विल बी इजेक्टेड आउट ड्यूरिंग सिस्टली, ये इसकी डेफिनेशन है। अगर आप वर्ड्स में लिखना चाहें डेफिनेशन लिख लीजिए आप, इजेक्शन फ्रैक्शन की डेफिनेशन लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे आप, इजेक्शन फ्रैक्शन इज अ फ्रैक्शन ऑफ end diastolic volume, is a fraction of end diastolic volume that will be ejected out during systole। तो सिस्टली के दौरान जो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम के आप फ्रैक्शन को इजेक्ट आउट करेंगे उसी को आप इजेक्शन फ्रैक्शन कहेंगे आप। और अगर इजेक्शन फ्रैक्शन की रेशियो देखें तो आप कहेंगे 0.55, परसेंटेज में देखना चाहिए तो उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आंसर आएगा 55%। तो आपकी एकोकार्डियोग्राफी की रिपोर्ट में जो फ्रैक्शन दी होती है वो परसेंटेज के अंदर दी होती है 55%, ये नॉर्मल इजेक्शन फ्रैक्शन। तो कभी भी आप किसी की एकोकार्डियोग्राफी पे किसी इजेक्शन फ्रैक्शन, इसको EF भी कहते हैं, EF मीन इजेक्शन फ्रैक्शन, देखें और वो 55% हो तो समझिए ये नॉर्मल है। यानी 50 से लेकर 60 तक ये ऑलमोस्ट नॉर्मल कंसिडर की जाती है, 50 से 60 तक ये नॉर्मल कंसिडर की जाती है। जब किसी को MI होते हैं, एंजाइना होते हैं, इट कैन डिक्रीज। जितना एक्सटेंसिव टिश्यू लॉस हो, जितना एक्सटेंसिव मैसिव MI होगा उतना इजेक्शन फ्रैक्शन ड्रॉप कर देगा, कैन डिक्रीज अप टू 10, 20, 25। अगर बहुत ही कम कर दे तो फिर इसके लिए सर्वाइव थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। थोड़ी सी एक्टिविटी करेगा तो पेशेंट शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, फटीग, लेथार्जी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। बाकी बातें तो सीरियस में डॉक्टर डिस्कस करेंगे कि फीचर्स क्या होते हैं, ठीक है। मैंने जस्ट इस डायग्राम के हिसाब से मैंने थोड़ा सा स्ट्रोक वॉल्यूम के बारे में आपको समझा दिया, एंडास्टोलिक वॉल्यूम आपके सामने, और इजेक्शन फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं वो आपने अंडरस्टैंड कर लिया, ठीक है। अब देखें, अब मुझे बताइए ये जो स्लो इजेक्शन फेज है ये कौन सी फेज है, सिस्टली की लास्ट फेज है ना। अब बताएं सिस्टली की लास्ट फेज में आपने ब्लड इजेक्ट आउट कर दी है, ये दोनों वेल्व ओपन हो चुके थे ना, ये दोनों वेल्व ओपन हो चुके थे मिड सिस्टली में, दोनों मिड सिस्टली में दोनों वेल्व ओपन हो चुके थे, और इससे कितना ब्लड बाहर निकाल दिया था आपने, 80 ml ब्लड आपने बाहर निकाल दिया था। जस्ट मिनट, देखिए ये हम एट द एंड ऑफ सिस्टली आ चुके हैं, और यहाँ तक आप ऑलमोस्ट 80 ml ब्लड को इजेक्ट आउट कर चुके हैं। अब जो ब्लड वॉल्यूम बचेगा उसको क्या कहेंगे आप, देखिए जब आपने कहा डायस्टोलिक का एंड तो आपने कहा एंडास्टोलिक वॉल्यूम, अब किसका एंड हो रहा है, सिस्टली का ना। तो अब सिस्टली के एंड पे जो ब्लड वॉल्यूम बचेगा उसको क्या कहेंगे आप, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। अब कहेंगे एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो बताइए एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम कितना रह जाएगा बाकी, 140 माइनस 80 आंसर क्या होगा 60 ml, देखिए अब। और सिस्टली के एंड पे इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर कहाँ तक चला जाएगा, 120 मिलीमीटर मर्क्यूरी तक। और इसी तरह इस यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम है वो कहाँ पे होगा, ये भी 60 ml, और यहाँ का प्रेशर कितना होगा 25 मिलीमीटर मर्क्यूरी, ठीक है। ये दो वेल्व क्लोज होंगे, ये दो वेल्व ओपन होंगे, यहाँ का प्रेशर 120 पे जा चुका होगा एट द एंड ऑफ सिस्टली, और यहाँ का प्रेशर 25 मिलीमीटर मर्क्यूरी तक जा चुका होगा। अब ये जो डायग्राम ड्रॉ की इसको आप लेबल करें डायग्राम ऑफ द हार्ट एट द एंड ऑफ सिस्टली। अब ये डायग्राम एक और ड्रॉ कर लीजिए एट द एंड ऑफ सिस्टली। देखिए ये थर्ड डायग्राम ड्रॉ करेंगे आप। जो फर्स्ट डायग्राम ड्रॉ की थी इसमें हमने 6 कार्डिक चैम्बर्स का मिनिमम मैक्सिमम प्रेशर आइडेंटिफाई किया था। उसके बाद इसके पहले जो डायग्राम था उसका नाम था डायग्राम ऑफ द हार्ट एट द एंड ऑफ डायस्टोली। अब ये जो डायग्राम इसका नाम है डायग्राम ऑफ द हार्ट एट द एंड ऑफ सिस्टली।
अब सिस्टली के एंड पे ऑल 5 कार्डिक चैम्बर्स का प्रेशर क्या होगा वो आपने अंडरस्टैंड कर लिया। तो ये प्रेशर्स होंगे और ये यहाँ पे प्रेशर क्या होगा, ऑलमोस्ट 0, यहाँ का भी 0 होगा, ठीक है। ये दो वेल्व क्लोज होंगे, ये दो वेल्व ओपन होंगे, एंड सिस्टोली वॉल्यूम आपके सामने और इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर भी आपके सामने। तो ये जो डायग्राम आपके सामने, दिस डायग्राम विल बी एट द एंड ऑफ सिस्टली, डायग्राम ऑफ द हार्ट एट द एंड ऑफ सिस्टली। अब यहाँ से आपने क्या स्टार्ट करना है, यहाँ से आपने डायस्टोली स्टार्ट करनी है। अभी ये जो डायग्राम है आपके सामने, ये डायग्राम आपको से एट द एंड ऑफ सिस्टली, एट द एंड ऑफ सिस्टली डिफरेंट कार्डिक चैम्बर्स का प्रेशर और आपके वेंट्रिकल्स के अंदर एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम वो आप अंडरस्टैंड कर लो। अब यहां से हम डायस्टोली को स्टार्ट करेंगे और देखिए डायस्टोली को जब यहां से स्टार्ट करेंगे बताएं फर्स्ट फेज कौन सी होगी डायस्टोली की। फर्स्ट की फेज क्या होगी, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, लिख लीजिए आप। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, ठीक है। अब देखिए जो आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज है, अब इसमें आप फर्स्ट सेंटेंस क्या लिखेंगे। देखिए आपने 3 फेजेस पढ़ लिए ना, अब आप सोच के बताएं जिस फॉर्मेट को लेके चले उसी फॉर्मेट के हिसाब से आप बताएं फर्स्ट सेंटेंस क्या बनता है यहाँ पे। वेंट्रिकल स्टार्ट रिलैक्सिंग, लिख लीजिए। अब मुझे बताएं जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करना शुरू करेंगे तो बताएं इंट्रा वेंट्रिकुलर प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज, डिक्रीज इन इंट्रा वेंट्रिकुलर प्रेशर। डिक्रीज इन इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर। अब देखें जैसे ही इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर डिक्रीज करेगा तो बताएं अब ये 120 से कहाँ पे आएगा, ये इसमें 120 था ना, 120 से कहाँ पे आएगा 119, 180, 115, 110, 120। तो जैसे ये 120 से ड्रॉप करेगा वेल्व क्या होगा, देखिए यहाँ प्रेशर कितना 120, तो जैसे यहाँ का प्रेशर 120 से ड्रॉप करेगा वेल्व क्या होगा क्लोज, और जैसे यहाँ का प्रेशर 25 से ड्रॉप करेगा और यहाँ 25 है तो ये क्या होगा, ये भी क्लोज। तो देखिए कौन से दो वेल्व क्लोज करेंगे, क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनिक वेल्व्स। और आप जानते हैं जब ये दोनों वेल्व क्लोज होंगे तो क्या होगा, क्या होगा, साउंड सुनाई देगी ना, तो क्या कहेंगे इसको आप, S2 हार्ट साउंड। अभी जो S2 हार्ट साउंड है ये कैरोटिड इंपल्स पल्पेट करने से पहले आई है बाद में, तो जो भी हार्ट साउंड इमीडिएटली आफ्टर द पल्पेशन ऑफ कैरोटिड इंपल्स आपको ऑस्कल्टेट हो उसको क्या कहेंगे आप, S2 हार्ट साउंड, इमीडिएट आफ्टर। यहाँ पे आपने थंब रखा हुआ है, जैसे ही आपको आपने पल्स फील की उसके फौरन बाद जो आपको फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देगी इसको आप S2 हार्ट साउंड कहेंगे आप। तो बताइए S2 हार्ट साउंड की प्रोडक्शन कैसे होगी, बाय द क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनिक वेल्व। S2 हार्ट साउंड के कितने कंपोनेंट्स होंगे, 2 कंपोनेंट्स, कौन कौन से, एओर्टिक कंपोनेंट एंड पल्मोनिक कंपोनेंट। ये चीज क्लियर होगी आपको। S2 हार्ट साउंड के 2 कंपोनेंट्स हैं, एओर्टिक कंपोनेंट एंड पल्मोनिक कंपोनेंट। ये चीज उसके 2 कंपोनेंट्स हैं S1 के, ट्राइकस्मिड एंड माइट्रल, इसके भी 2 कंपोनेंट्स हैं, एओर्टिक एंड पल्मोनिक। ये चीज क्लियर होगी आपको, ये आप अंडरस्टैंड करिए S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। अब मुझे बताइए ये 2 वेल्व आपके पहले से क्लोज थे, इन 2 को आपने अब क्लोज कर दिया, आपने इन 2 को आपने अब क्लोज कर दिया आपने। तो अब बताएं क्या चेंज इन ब्लड वॉल्यूम होगा कोई वेंट्रिकल्स के अंदर, तो लिखिए अब नंबर 4,
blood volume in ventricles will remain unchanged, will remain unchanged, ठीक है। इसलिए नाम क्या होगा, आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। तो बताइए अगर आपसे कहा जाए कि S2 हार्ट साउंड सिस्टोलिक हार्ट साउंड या डायस्टोलिक, आंसर क्या होगा, डायस्टोलिक। और डायस्टोलिक किस फेज में ऑस्कल्टेट होगी, अर्ली डायस्टोलिक में। और अर्ली डायस्टोलिक का नाम क्या है, आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। इसको आप आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज कहेंगे। तो ये आपने आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज को अंडरस्टैंड कर लिया। अब नेक्स्ट फेज कौन सी होगी, रैपिड। अब देखें जब ये वेंट्रिकल्स कॉन्टैक्ट कर रहे होंगे तो उस टाइम ये ब्लड रिसीव कर रहे होंगे ना, ये आपकी बॉडी से, वो आपके लंग से रिसीव कर रहा होगा। देखिए जब वेंट्रिकल्स कॉन्टैक्ट कर रहे होंगे उस टाइम ये एटीआर ब्लड रिसीव कर रहे होंगे ए बॉडी और लंग से, तो इनके पास मैक्सिमम ब्लड आ चुका होगा ना। अब वो ब्लड इंतजार करे यहाँ से यहाँ पे आने का। यहाँ से यहाँ पे ब्लड कैसे आएगा, जब ये वेल ओपन करेंगे तो जैसे ही इनका प्रेशर 120 से 0 पे पहुँचेगा, 25 से 0 पे पहुँचेगा, तो ये वेल ओपन हो जाएंगे। तो जिस फेज में ये ओपन होंगे उस फेज का नाम क्या होगा, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। लिख लीजिए आप। रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज, इसमें क्या होगा, फर्स्ट वेंट्रिकल्स विल कंटिन्यू टू रिलैक्स, नंबर 2 इंट्रावेंट्रिकुलर pressure will decrease up to 0 मिलीमीटर मर्करी, ठीक है। तो 0